मैंने YouTube स्टार्ट किया था, मेरा था यार 1 लाख अगर सब्सक्राइबर्स हो जाएंगे ना, और हर वीडियो पे अगर 50,000 से 1 लाख व्यूज़ भी आ जाएंगे तो YouTube से इतना रेवेन्यू आ जाएगा कि पापा को मैं ये बोल सकता हूँ मेरे को जॉब नहीं करनी। तो वो वाली चीज़ हुई अचीव, और उसके बाद तो इतना ओवर ही अचीव हो गया।